यार तू तो यार उड़ा कर तो हम ऐसा यार से बाहर खड़ा हो अरे वह कपड़ा कहाँ उतारेगा अब यार समझ तो हुए चाही करत हो सेटरिंग का काम पहुंच गया दिमाग खराब है दिमाग खराब कहाँ गए अरे हम कहाँ फंसा हो यार अरे ऐसे गिर उड़ के आराम से करो आओ धीरे आओ देखो कहाँ गए हमारे गाड़ी चमका कर यार आओ यार आओ बैठ जाओ तो बताइए हम कल काम करी गिराई दे तेरे मतलब कि ऐसे आके चाहे जब ऊपर लग जाओ तो मैंने हम गिराई नहीं बोल जावे तो मार दे बुड़ जावे मार दे बुड़ जा अरे यार कैसे तू गर्दन में पकड़ लियो यार एकदम से पगलाएगा ये तो खोल दी बता नहीं कैसे हम मर गए तो हम मर गए हमार से क्या है अब एक फाइट मार के चला जा चूतिया कहूंगा हेड मार तो पलट जा कहां गए ये तू तो यार हम मर गए परेशान हो गए एकदम से ये हम मर गए कर आओ यार से बाहर मारो अरे यार यह कहां से आए जो एकदम से बौलान रहा हो यार तो लड़का खतरा हो सुने चूतिया ने काम नहीं हो पाई कुछ काम हमने पे काम कैसे नहीं हुए काम तो होबे करी तो लड़ पे कैसे चूतिया कहूंगा लड़े ना कहा यार उमरिया ठीक है अरे हम उतारो यार तो पकड़ो चूतिया सारे नहीं के ऊपर चढ़ गई ऊपर हम चढ़े हमरे नीचे आया हो अच्छा एकदम से तो दिमाग खसक गया हाथ उठावे लागत हो चूतिया बाप समान हम हम कहबे रे अरे यार लागत है सरवा होए लाग मार नहीं हमरो लागत है सरवा होए लाग ऐसे मुंह बहुराई जब धाय उड़े लागत चलो तो हाथ दवाई कराई ले वही डॉक्टर से मुंह कराई ली बाबू हां कौन डॉक्टर का दिखाइबे अरे हां हमरे एक पहचान का डॉक्टर झटका बाबू बुखार आवे कुदनी खांसी दिखाए हां डॉक्टर झटका कोई चीज का एक्सपर्ट है उतरो आगे हो मिस्त्री तो उतर कितना टाइम लागत आओ जल्दी बहुरा इतना का यार खास के एक बार पहुंच गए हम मैं कहा तो कितना टाइम लागत है चलो हां चलो तोहारा घर कहिया ले जाए का दवाई कराई ले चल बहुत दिखाए दे सके तो तेरे हाथ भला हो जाए हां हो ही जाए चलो अरे तू कहां से आ गया यार ओ बाबा मोबाइल बैठे लेके भाग गया यार तो हम नहीं चीनी था का कौन रहा भैया अरे हम नहीं चीनी था